हेलो गाइस, वेलकम टू स्टडी टेक ऑन चैनल में। मेरा नाम है राजन शर्मा और मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने वॉइस को कैसे एक प्रोफेशनल तरीके से रिकॉर्ड कर सकते हैं, वो भी एकदम सिंपल और इजी स्टेप में। देखो, अगर आपके पास पीसी है तो आप तो ऑडियोसिटी सॉफ्टवेयर के माध्यम से अपने वॉइस को काफ़ी अच्छे से बना सकते हो, ठीक है ना। लेकिन देखो, अगर कोई यूट्यूबर है जो नया यूट्यूबर है जैसे कि मैं हूँ, तो अपने वॉइस को कैसे रिकॉर्ड कर सकते हो, वो भी एक मोबाइल के माध्यम से, ठीक है ना। तो देखो, आप एक ऐप्स के बारे में बताऊंगा जिस पे आप अपने वॉइस को काफ़ी अच्छा से रिकॉर्ड कर सकते हैं, ठीक है ना। इसमें में आप अपने एक छोटा सा मैं बताऊँ तो अपने वॉइस को नॉइस भी हटा सकते हो, कंप्रेसर भी कर सकते हो, मतलब हर एक फीचर दिया है इस ऐप में, ठीक है ना, एक ऑडियोसिटी सॉफ्टवेयर के मतलब कंपेयर में, ठीक है ना। तो बस इस वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखो। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगेगा और काफ़ी पसंद होगा, ठीक है। देखो, इस ऐप के बारे में बहुत लोग जानते भी होंगे, ठीक है ना, लेकिन कितना लोगों को इसको ऐप को यूज करने नहीं आता है कि कैसे यूज करे, कैसे मतलब वॉइस को इसमें से नॉइज करे, कंप्रेसर करे, कैसे इको करे, ठीक है ना। तो प्लीज़ आप वो भी वीडियो देखो आप, ठीक है ना, कि जो मतलब इस ऐप के बारे में जानते हो लेकिन कैसे इसको यूज करते हैं, प्लीज़ आप देखो। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगेगा। अगर चैनल अच्छा लगे तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। चलो वीडियो का स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जाना है, ठीक है ना। जैसे आप अपने प्ले स्टोर में जाओगे, यहाँ पे नाम लिखोगे लैक्सिस, ठीक है ना, वीडियो एडिटर, ठीक है ना। जैसे ही आप लिखोगे ना, आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस खुल कर आ जाएगा, ठीक है ना। देखो, लैक्सिस ऑडियो एडिटर, ठीक है ना, इस पर आप क्लिक कर लेना। इस पर क्लिक करने के बाद से आप अपने इसको ओपन कर लेना, ठीक है ना। देखो, इसका अगर रेटिंग की बात करें अपन तो देख लो, रेटिंग भी काफ़ी अच्छा है, 4.5 है। कुछ कमेंट भी आप देख लो, ठीक है, ठीक है ना। मैंने भी इसको रेटिंग अच्छा दिया हूँ, ठीक है। तो चलो, इसको आप ऐसे कर लेना, फिर उसको ओपन कर लेना आप, ठीक है। जैसे ही आप ओपन करोगे तो आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हो, ठीक है ना। तो जैसे आपके पास ऐसा आया, ठीक है ना, तो सबसे पहले तो मैं आपको पूरा इसका मतलब फीचर के बारे में बता दूं, ठीक है ना, एक एक करके। देखो, ये तो अपना टाइम लाइन है जो कि X1 है, ठीक है ना। इस पर अपना ऑडियो आता है, ठीक है ना। इस पर आपको फ्रीक्वेंसी भी दिखा देगा कि कितना मतलब कहाँ पर आपका लो है, कहाँ पर आपका डाउन है, ठीक है ना। आपका सारा फ्रीक्वेंसी इस पर दिखाएगा। रिकॉर्ड वॉल्यूम +3 dB है, तो आप +2 dB से लेकर के 3 dB से ही रिकॉर्ड करना है, ठीक है ना। काफ़ी अच्छा इससे रिकॉर्ड होता है, ठीक है ना। पोजीशन पर आपका फ्रीक्वेंसी बताएगा +34 से लेकर मतलब ये सारा आपका दिखाएगा पोजीशन पर फ्रीक्वेंसी, ठीक है ना। रेड कलर पर क्लिक करोगे तो आप अपने मतलब रिकॉर्ड को स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है ना। ब्लू पर क्लिक करोगे तो आप अपने वॉइस को पुश कर सकते हो, ठीक है ना। रेक्टेंगल पर क्लिक करोगे तो आप अपने वॉइस को पुश करके दोबारा प्ले कर सकते हो, ठीक है ना। थ्री डॉट पर अगर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको सारे फीचर देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। जैसे कि आप अपने वॉइस को नॉइज कैसे हटा सकते हैं, सारे यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है ना। तो चलो, मैं आपको लाइव एक दिखा रहा हूँ कि आप कैसे इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। देखो, सबसे पहले तो मैं इसमें एक मतलब ऑडियो रिकॉर्ड किया हूँ, उसको अपन ओपन कर लेते हैं। ओपन पे क्लिक करोगे तो आपके पास ओपन हो जाएगा, ठीक है ना। फिर यहाँ पर आपका फाइल आ जाएगा, फिर फाइल आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेना, फिर इस पर ओपन पर आपको क्लिक कर देना, ठीक है। जैसे ही आप ओपन पर क्लिक करोगे तो आपके पास कुछ ऐसा मतलब प्रोसेसिंग लेगा, ठीक है ना। ये सर्चिंग के मतलब अगर आप ओपन करते हो तब भी लेता है, अगर आप सेव करोगे तब भी लेगा, ठीक है ना। तो देखो, जैसे कि ये हमारा वॉइस है, ठीक है ना, जो कि हमने रिकॉर्ड किया है वो हमारा वॉइस है, ठीक है। तो इस वॉइस को हम कैसे एडिट करेंगे, ठीक है ना। देखो, जैसे कि ये हमने प्ले किया तो ये मतलब चलना स्टार्ट हो गया है, ठीक है ना। तो इसको अपन अभी पुश करते हैं, ठीक है ना। ये देखो, यहाँ पर ब्लू पर क्लिक किया तो रुक गया, ठीक है ना। रेक्टेंगल पर क्लिक करेंगे फिर अपने शुरुआती स्टेप पर आ गया, कैसे हम इसको एडिट करेंगे, क्या करेंगे। देखो, ये तो आपका वॉइस हो गया। आप इस पर क्लिक करके आगे ले जाना, फिर यहाँ से क्लिक करके यहाँ आपको आगे ले जाना। अगर जहाँ से आप काटना चाहते हो +3 डॉट पर क्लिक करना, यहाँ कट का ऑप्शन है, कट कर लेना, ठीक है ना। अगर आप कॉपी करना चाहते हो तो कॉपी कर लेना, ठीक है। फिर इसको क्लिक करना, फिर इसको वहीं डालना जहाँ पर था, ठीक है, ऐसे कर लेना। फिर आप डॉट लाइन में क्लिक करके अपने स्टेप को क्लियर करना, ठीक है। अब हमारी वॉइस है तो इसको नॉइस कैसे हटाएंगे, देखो 3 डॉट कैसे हटाएंगे। देखो, 3 डॉट पर आप क्लिक करोगे, जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे, जैसे कि मैं प्ले कर दूँ, ठीक है, ये आ गया, ठीक है। देखो, तो इफेक्ट है ना, इफेक्ट पर आपको क्लिक करना है सबसे पहले, ठीक है ना। तो इफेक्ट पर जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके पास सारे ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है ना। जैसे नॉर्मलाइज के देख लो, रिवॉल्स हो गया, मतलब नॉइस रिडक्शन हो गया, कंप्रेसर हो गया, इको हो गया। देखो, आप तो इसमें तीन ही चीज़ ज़्यादा यूज करते हैं, ठीक है ना। नॉइस रिडक्शन, कंप्रेसर, इको बहुत लोग है जो सारे मतलब यूज करते हैं। अगर आप गाना गाना चाहते हो इस ऐप में तो उसके लिए भी काफ़ी अच्छा है, क्योंकि यहाँ पर इको भी है, तो आपने इको भी बढ़ा सकते हो, घटा सकते हो, ठीक है ना। काफ़ी अच्छा ऐप है, ठीक है ना। तो चलिए, मैं इसको इसमें जो मैं वॉइस रिकॉर्ड किया हूँ इसका मैं नॉइस रिडक्शन के बाद करते हैं, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे अपन, ठीक है। ये पूरा सेट है, अगर आप सेट करना भी चाहते हो तो आपको सेव कर लेना, ठीक है ना। अब ये मैं नहीं करूँगा। फिर यहाँ आप अप्लाई पर क्लिक कर देंगे, अप्लाई पर क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पर प्रोसेस करेगा अपना खुद
उसके बाद से ऐसे कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, देखो तो इसका कंप्लीट हो गया। तो देखो आप इसमें जो भी इसका फ्रिक्वेंसी है, देखो इसमें कुछ आपको अंतर दिख रहा होगा पहले से और अभी के माध्यम से। तो अभी यहाँ पर आपका नॉइस रिडक्शन काफ़ी कंप्लीट हो गया होगा। ठीक है, चलो फिर यहाँ पर डॉट लाइन पर क्लिक करेंगे, इफेक्ट पर क्लिक करेंगे, फिर अपना कंप्रेसर करना चाहते हैं तो फिर इस पर क्लिक करके कंप्रेसर अपन कर देंगे। ठीक है, फिर यहाँ पर वही स्टेप अप्लाई पर क्लिक कर देंगे। अप्लाई पर जैसे क्लिक करेंगे फिर अपना कुछ यहाँ सर्च करेगा, ठीक है ना, और ऐसे करके फिर ये कंप्लीट हो गया। ठीक है, तो देखो फिर आपका कंप्रेसर भी हो गया, मतलब अपने अंदर का जितना भी इसमें का मतलब पूरा फिल्टर कर दिया इसने कंप्रेसर। ठीक है ना, अगर आप इको बढ़ाना चाहते हो तो वो भी आपको मैं सिखा दे रहा हूँ। देखो आप इफेक्ट पे क्लिक करना है, आप इको पर जाना, ठीक है ना, इको पर जैसे आप क्लिक करोगे तो आप अपने यहाँ पर 200 मतलब 10 से लेकर के मतलब 11 ही करना है, ज़्यादा करोगे तो अच्छा नहीं लगेगा। मैं 10 पर ही किया हूँ तो काफ़ी अच्छा इसका इफेक्ट आया था। तो आप 10 पर करके क्लिक कर देना। ठीक है, और फिर अप्लाई कर देना। आपको जैसे अप्लाई करोगे फिर वही स्टेप प्रोसेस कुछ होगा, फिर कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसे करके आप अपने वॉइस को काफ़ी अच्छे से इसमें रिकॉर्ड भी कर सकते हो, इसमें एडिट भी कर सकते हो, कार्ड भी कर सकते हो, मतलब कार्ड भी कर सकते हो, नॉइस का रिडक्शन भी कर सकते हो, कंप्रेसर भी कर सकते हो। मतलब एक ऑडेसिटी सॉफ्टवेयर के कंपेयर में ये ऐप जो है काफ़ी अच्छा ऐप है। ठीक है ना, अभी जो मैं वॉइस बोल रहा हूँ ना ये इसी ऐप्स के माध्यम से मैं बनाता हूँ। ठीक है ना, अभी मैं ऑडेसिटी में भी उतना मतलब थोड़ा थोड़ा करता हूँ मतलब एडिट, लेकिन ये ऐप मुझे काफ़ी अच्छा लगता है इसीलिए मैं ये यूज करता हूँ। ठीक है, तो मैं बाद से कंप्लीट जब हो जाएगा तो बात आता है कि सेव अपन कहाँ से करेंगे। ठीक है ना, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है कि आपने वीडियो का एक्सपोर्ट कहाँ से करना है, ऑडियो का एक्सपोर्ट क्या करना है। ठीक है ना, हर एक ऐप्स और सॉफ्टवेयर का ये सबसे मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। ठीक है ना, देखो तो आपको एक्सपोर्ट करने के लिए अगर आप सेव पर क्लिक करना है आपको, ठीक है ना, फिर सेव पर जैसे ही आप क्लिक करोगे फिर आपके पास कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा, फिर यहाँ से पर सिलेक्ट करके अपने फाइल को सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है ना, तो चलिए मैं लेक्सिस ऑडियो एडिटर क्लिक मतलब कर लेता हूँ क्लिक। देखो इसमें क्या है ना कि अगर आप MP3 पर देखो इस पर कुछ फॉर्मेट आता है। ठीक है ना, देखो ये फॉर्मेट है। ठीक है ना, अगर जैसा जैसा आपका PC है मतलब जैसा आप ऑडियो लेना चाहते हो इससे आप ले सकते हो। ठीक है ना, फॉर एग्जांपल हमारे को ये जो फ्री में देता है ना M4A फ्री में दे रहा है। ठीक है ना, यही दे रहा है। अगर इस पर हम क्लिक करेंगे तो आपका सेव होगा। ध्यान रहना, इस बात को ध्यान रखना, वरना बहुत लोग बोलेंगे कि यार हमारे ऑडियो तो मतलब सपोर्ट ही नहीं कर रहा है, सपोर्ट ही नहीं कर रहा है। ठीक है ना, तो M4A पर क्लिक करके ही आप अपने यूज़ करना, नहीं तो सपोर्ट नहीं करेगा आपके मतलब ऑडियो, पक्का मैं बता रहा हूँ। ठीक है ना, अगर आप देखो और इसमें अगर आप MP3 ले रहे हो ना तो ये भी MP3 में आपको परचेस करना पड़ेगा। देखो MP3 में सेलेक्ट कर लिया, फिर चलो अपन सेव पर क्लिक करते हैं, देखते हैं क्या होता है। देख लो जैसे अपन सेव पर क्लिक करेंगे ना तो देखो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है ना, सेविंग MP3 फॉर्मेट इज ओनली इन द लाइसेंस वर्जन। ठीक है ना, अवेलेबल आप लाइसेंस लोगे इस पर तभी आपको MP3 मिल सकता है। ठीक है ना, इस ऐप्स का ये एक पॉइंट मेन पॉइंट है। ठीक है ना, जो कि मतलब बहुत लोग कम बताते हैं लेकिन मैं बता रहा हूँ आपको। ठीक है, तो आप बस आपको वही लेना है। ठीक है ना, आपको वही एक मिल सकता है और फीचर भी जो है उसको आप चेक कर लेना। ठीक है ना, तो अपन M4A पर क्लिक करते हैं। ठीक है, अब देखते हैं कि सेव होता है कि नहीं होता है। ठीक है, तो चलो यहाँ पर अपने जो भी नाम डालना चाहते हो वो अपना नाम डाल लेना यहाँ पे। ठीक है, फिर डाउन कर लेना। चलो सेव करते हैं अपन। ठीक है, जैसे आप सेव पर क्लिक करोगे तो देख लो आप बस हो गया आपका सेव, और जहाँ आप सेलेक्ट किए हो फाइल वहाँ पर आपका सेलेक्ट हो जाएगा और बस ऐसे आप अपने वीडियो को एक अच्छा प्रोफेशनल तरीके से बना सकते हो। ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। ऐसे करके आप अपने वॉइस को काफ़ी अच्छा बना सकते हैं। ठीक है ना, तो बस अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और रेड कलर का बटन दबा करके सब्सक्राइब कर लेना, लाइक कर देना, कमेंट में जरूर बताना कि कैसा आपको वीडियो लगा। ठीक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।